जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ इस घातक बीमारी की, जिससे हर एक दूसरा इंसान परेशान है। हफ्तों महीने बीत गए लेकिन छुटकारा नहीं पा रहे इस खांसी से। तो किसी को ये खांसी हो गई है और जाती नहीं है, तो ऐसे में हम क्या करें? आपको करना क्या है? आपको गरारे करते रहना है। गुनगुने पानी में नमक डाल के आपको गरारे करते रहना है। गर्म पानी को आपका सेवन आपको दिन में बार बार करना है। मैं ऐसा क्यों बोल रही हूँ? अगर आप पानी नहीं पिएंगे तो आपके शरीर में रूखापन आएगा। अगर रूखापन आएगा तो उससे आपको ज़्यादा तकलीफ आपकी बढ़ेगी। तो आपको पानी पीते रहना है। इससे आपका क्या होगा? गर्म पानी पीते रहेंगे तो आपको जो कफ है वो पतला होता जाएगा और आपके शरीर से धीरे धीरे करके वो सारा बाहर हो जाएगा और इससे आपको अच्छा रिलीफ मिलेगा। तो आपको पानी पीते रहना है। इसके साथ साथ आपको करना क्या है? आपको खट्टे फ्रूट का सेवन करना है, जैसे कि मौसमी, किन्नू, जितने भी खट्टे फ्रूट हैं आप उनका सेवन करें। इसके साथ साथ आप आंवला, नीम, ये अगर आपके घर में हैं तो आप उनका भी सेवन करें। सुबह जब आप उठें तो आपको करना क्या है? कभी आपने जीरा पानी पी लिया, कभी मेथी पानी, कभी हल्दी पानी। तो ऐसे करके आपको फ्लेवर अपने चेंज करने हैं। जो आपको सही लगे आप वैसे इस पानी का सुबह सुबह आपको सेवन करना है। इससे आप इस बीमारी से जल्दी बच पाएंगे, रिलीफ ले पाएंगे। इसके साथ साथ हमें करना क्या है? आपको करना क्या है? गर्म पानी में नींबू डालकर पीना है। उसमें आप शहद भी ऐड कर सकते हैं, या शहद जो अदरक का रस होता है आप उसका सेवन कीजिए, या एक एक नहीं आधी चम्मच आप प्याज का रस निकालिए, उसमें छोटी जो चम्मच होती है शहद की उसको मिक्स करके आप उसका सेवन कीजिए। इसके साथ अगर आप जो काली मिर्च होती है उसका पाउडर बनाइए, उसमें शहद मिलाकर उसका सेवन कीजिए। या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, आपको भुनना होता है काली मिर्च को, भुनने के बाद उसको कूट कर आपको घी के अंदर मिलाकर आपका उसका सेवन कर सकते हैं। तो बहुत सारे आपको छोटे छोटे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं। आपको कहीं डॉक्टर के पास नहीं जाना, कहीं अपने पैसे बाहर नहीं लगाने। अपने घर में आप जो चीज़ें हैं आप उनका यूज करके अपने आप को इससे बचा सकते हैं। कुछ और नहीं तो आपको हल्दी होती है, आप आधा कप गर्म पानी में हल्दी एक मिलाकर उसका सेवन करिएगा, उससे भी बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है। इसके साथ साथ छोटे छोटे और भी नुस्खे अपना सकते हैं। जैसे अदरक होती है, उसका छोटा सा पीस लिया, अपने दांतों के बीच में रखा, उसका धीरे धीरे अपना काम करती रहिए, वो अपना काम करती रहेगी। इसके साथ अगर आप हल्दी होती है, चुटकी भर हल्दी आपको अपनी जीभ पे रखनी है, धीरे धीरे अपना काम करते रहिए और वो धीरे धीरे आपके बॉडी के अंदर जाती रहेगी। तो वो आपके फेफड़ों की क्षमता उसको बढ़ाएगी। हाँ, गले में आपको रिलीफ देगी। अदरक अदरक और शहद का जबरदस्त कॉम्बो है, तो उन दोनों का आप जूस निकालिए, वो पीजिए। अगर आप चाय पीते हैं तो आपको अदरक और तुलसी की चाय पीनी है। या आप ये भी कर सकते हैं, गर्म पानी करके आपको उसमें जो काली मिर्च होती है उसको डालिएगा, उसका पाउडर बना के, और जिसे आप चाय पीते हो सिप सिप करके आराम से जिस चाय पीते हो वैसे आप उसका सेवन कीजिए। इससे भी आपको अच्छा रिलीफ मिलेगा। तो ये छोटे छोटे नुस्खे थे, जब कहीं आपको बाहर नहीं जाना, अपने किचन में जाकर आप इन चीज़ों का सेवन कीजिए। इसको आपको बहुत अच्छा रिलीफ मिलेगा। अब बात आती है कि हमें रिलीफ मिल गया, बट क्या होता है लोगों को 2 4 10 दिन सही रहे, फिर उसके बाद फिर से खांसी की संभावना, कफ बनना शुरू हो जाता है। वो क्यों होता है? क्योंकि आपकी जो फेफड़े हैं उनमें सहन शक्ति नहीं है कि वो इस जो प्रदूषित हवा है उसको अपने अंदर ले जाएं और शरीर अंदर से अच्छे से काम कर पाए। उसके लिए आपको करना क्या है? आपको कुछ नहीं करना। आप एक जगह बैठे बैठे आपको इस जो छोटी छोटी मैं आपको योग बताऊंगी, एक्सरसाइज बताऊंगी, योग नहीं एक्सरसाइज बताऊंगी, वो आप करिएगा। आपको करना क्या है? अपने दोनों हाथों को आगे लेना है और सांस सांस भरा छोड़ा, भरा छोड़ा। यहाँ से आपको खोलना है, अपनी जो अपनी छाती होती है उसको खोलना है। अगर आप खोलेंगे तो इसमें आपको अच्छे से उसमें ऑक्सीजन जाएगी और उसमें उसका जो उससे क्या होगा,
आपकी इम्यूनिटी पावर भी बढ़ेगी, जिससे आप जल्दी से आपको आपके कोई इस टाइप की समस्या आपको नहीं आएगी। ये छोटी छोटी चीज़ें भी आपको साथ में कर लेनी है, बहुत आसान है। आप ऐसे कर सकते हैं, जैसे आपको ऐसे तो ऐसे आपको एक्सरसाइज करनी है, या पीछे हाथ करके आप ऐसे रखें। ये बैठे बैठे कर सकते हैं, आप खड़े होकर कर सकते हैं, बहुत आसान है, कुछ नहीं किया जा रहा। आप टोटली परेशान हैं इस H3N2 से, उस दौरान हम बैठे बैठे भी ये चीज़ें आप कर सकते हैं। और आपको करना क्या है, बैठे बैठे कुछ छोड़ नहीं, तो आपको सांस अपनी लंबी लेनी है और लंबी छोड़नी है, लंबी लेनी है, लंबी छोड़नी है, कुछ नहीं करना आपको, बस आपको इतना करना है। मुझे नहीं लगता इससे आसान तरीका भी कुछ हो सकता है H3N2 से लड़ने के लिए। अब हम बात करेंगे कि आपको सेवन किस चीज़ का नहीं करना है। देखिए, आपको मैदा और मैदा से बनी चीज़ों का सेवन नहीं करना है। इससे आपके शरीर में भारीपन आएगा, आलस्य आएगा और आपका कफ बढ़ेगा। इसके साथ आम, केला, तरबूज, अंजीर और खजूर, इन जो फ्रूट होते हैं इनसे भी आपको बचना है। इसके साथ साथ टमाटर, खीरा जो हम सैलेड में लेते हैं वो आपको नहीं लेना है। यहाँ तक जो रोटी होती है उससे भी कफ बनता है, तो आप उसका भी सेवन कम करें, फ्रूट ज़्यादा खाएं। इसके साथ आपको पानी आपको पीते रहना है, इससे आपका जो कफ होगा वो पतला होगा। पतला होगा तो धीरे धीरे आपकी बॉडी से वो बाहर निकल पाएगा और आपका जो अंदर है सिस्टम है वो क्लीन हो पाएगा। आपको भाप लेनी है, भाप से आपके अंदर का जो सिस्टम है उसमें रिलीफ होगा, गले में रिलीफ मिलेगा। या आप क्या करें, हर घर में अजवाइन होती है, अजवाइन को आपको क्या करना है, अंगारों पे उसको डालना है, उसकी भाप लेनी है, उससे आपका गले में आपको अच्छा रिलीफ मिलेगा। आप सबसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को शेयर जरूर करें, आपके द्वारा पता नहीं किसका भला हो जाए। तो आप इस वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, और अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और उम्मीद है कि ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए। जय हिंद, जय भारत।